ये है ANT स्पोर्ट्स मिनी मैकेनिकल कीबोर्ड MK1200 मिनी, सबसे सस्ता मैकेनिकल कीबोर्ड ऑन अमेजन। इस कीबोर्ड में है क्या खास, आइए देखते हैं। ये सब रेड स्विचेस हैं, इसको दबाने पर आपको परम आनंद की अनुभूति होगी। नाउ लेट्स कनेक्ट विद द लैपटॉप एंड चेक द लाइटिंग। हमें इसमें कई प्रकार की लाइटिंग पैटर्न देखने को मिलती हैं और लाइटिंग बहुत ही अच्छी है। तो ये कीबोर्ड बस 60% लेआउट के साथ आता है। साइज़ इतना कॉम्पैक्ट है कि मेरे लैपटॉप के कीबोर्ड से भी छोटा है। और अब मैं 60% और ज़्यादा काम करने लग गया हूँ।